ફરીથી એક અલગ શુક્રવાર, અને આ શુક્રવારની મજા શું છે ખબર છે? આપણે અલગ અલગ જગ્યાએથી એવા સિંગર્સને આપણી આમ થાળીમાં આપણે પીરસીએ છીએ કે જે લોકો આમ બહુ બહાર એટલા ફેમસ નથી, પણ એવા પણ કેટલાક સિંગર્સ છે કે જે કદાચ સોશિયલ મીડિયા ઉપર પણ નથી, પણ એમનો અવાજ તમારા સુધી પહોંચાડવો બહુ જરૂરી છે. અને જલસો એક એવું પ્લેટફોર્મ છે કે જ્યાંથી અમે ચૂંટાયેલા એવા કલાકારોને તમારી સામે લાવીએ છીએ કે જે લોકોનું ખરેખર ગળું આમ કહેવાય ને ભગવાનની દેન છે. આજે પણ એક એવા જ કલાકાર આપણી સાથે જોડાવાના છે. એકચ્યુઅલી જ્યારે હું પહેલી વાર એમને મળીને ત્યારે મને ઉષા ઉત્તુપ જેવી ફિલિંગ આવી ગઈ એમને મળીને. મને એવું લાગ્યું કે જો હું ઉષા ઉત્તુપને મળું તો એ ચોક્કસથી આવા હોય એમ. એ પણ ગુજરાતી નથી અને આજે ગુજરાતી મ્યુઝિક પીરસવાના છે આપણી પાસે, જેમનું નામ છે ભારતી નાટેકર. અને આજે તમે એમનું ટીઝર જોયું જ હશે અને તમને એમાં મજા આવી હશે. આજે એમની સાથે કેટલીક પડદા પાછળની વાતો આપણે કરવાના છીએ. એકચ્યુઅલી નોન ગુજરાતી છે અને ગુજરાતી મ્યુઝિકમાં એ કેવી રીતે આવ્યા, અને આમ ઓડિશાના છે એટલે ત્યાંનું નહીં ને અહીંયાની મ્યુઝિક કેવી રીતે એમને જામ્યું, એ વાંચી કેવી રીતે શકે છે, આટલું સુંદર ગાઈ કેવી રીતે શકે છે, આ બધા જ સવાલ એક સાથે મારા મગજમાં પણ છે અને એમને આપણે પૂછવા જઈ રહ્યા છીએ. આજનો આપણો આ જે સંવાદ છે એ હિન્દીમાં થશે, કારણ કે એમને ગુજરાતી બોલતા એટલું ફ્લુઅન્ટલી નથી ફાવતું. તો વેલકમ ભારતીબેન, થેન્ક યુ વેરી મચ અહીંયા આવવા માટે. થેન્ક યુ. સો સબસે પહેલે મુજે આપકી જર્ની કે બારે મેં જાનના હૈ કે આપ બીંગ નોન ગુજરાતી, આપકી મ્યુઝિક કી શરૂઆત કેસે હુઈ ઓર યહાં તક આપ કેસે પહોંચી? એક્ચ્યુઅલી મ્યુઝિક કી શરૂઆત જો હૈ વો તો બચપન સે હી હો ગઈ થી. ઓકે. લેકિન क्या है कि ओडिशा स्टेट ऐसा है कि जो लिटरेसी में बहुत आगे रहती है और पढ़ाई के क्षेत्र में भी बहुत आगे रहती है. तो पढ़ाई के साथ साथ मैंने ये किया और वहां से मैंने बीम्यूज किया. हाँ. और बाद में मैं बॉम्बे यूनिवर्सिटी से एम्यूज किया डॉक्टर प्रभा अत्रे के अंडर में. ओके. फिर पढ़ाई तो चालू ही थी, फिर इंग्लिश लिटरेचर में मैं कम्प्लीट किया. हाँ. फिर मैं बॉम्बे के कॉलेज में लेक्चरर रही. ओके. अंत इन मिन टाइम मेरा मुलाकात पिनाज मोसानी के साथ हुई. ओके. फिर उनके साथ उनके गुरु के पास गई, मुझे सुगम सीखना था. तो उनको देख के ऐसा लगा कि जैसे कि अभी दुनिया में फिर संगीत के सिवा कुछ है ही नहीं. क्या बात. फिर मैंने दीदी से सीखा जिनकी नाम आज मधुरानी ठाकुर है. और उनको पूरा ऑल ओवर वर्ल्ड जानता है, गजल की रानी कहते हैं, जैसे बेगम अख्तर जी का नाम लेते हैं जी. और बेगम अख्तर जी उनको लड़की माना था. बराबर. उनके साथ शुरू हुई, फिर धीमे धीमे स्पीक मैके में जुड़ती गई, डेमोन्स्ट्रेशन किया, फिर बॉम्बे रेडियो में ऑडिशन दिया. हाँ. और बहुत कम उम्र में मैं बॉम्बे रेडियो में बी हाई आर्टिस्ट हो गई. क्या बात. क्लासिकल फील्ड में. हाँ. धीमे धीमे ये सिलसिला चालू रही. फिर बाद में आज प्रोफेशन मैंने म्यूजिक को नहीं लिया. मैं टीचिंग लाइन में हूँ. चल रही है, भगवान करा रहे हैं और कर रही हूँ. और મારે ખાસ તમને કહેવાનું કે ઇંગ્લિશના ટીચર છે અને હિન્દી અને ઇંગ્લિશ પર એમનો જે જોરદાર કમાન્ડ છે એની સાથે ગુજરાતી ભાષા માટે પણ એમનો કમાન્ડ તો તમે આજે જોશો જ અને આપણે ટીઝરમાં પણ જોયું છે. મેમ, મુજે આપકો યે પૂછના હૈ કે ગુજરાતી આપકો પઢના મતલબ કેસે આયા યા વો? હા, આઈ કેન રીડ ગુજરાતી, આઈ કેન અન્ડરસ્ટેન્ડ ગુજરાતી વેરી વેલ. ઓકે. ઇસીલિયે મેને ઇતની સારી કમ્પોઝિશન કિયા. હા. कि बहुत सारे गीत और गजल भी मैं खुद कंपोज किया है जो आज सुनेंगे आप लोग जी. और सबसे बड़ी बात है कि मैं गुजरात संगीत नाटक एकेडमी के अंडर में जो गरबा स्पर्धा होती है या यूथ फेस्टिवल होती है. हाँ. उसमें मैं बच्चों को तैयार करती हूँ अपना ग्रुप सॉन्ग के लिए. और तो उसमें क्या है, उर्मी काव्य ऐसा सभी लेना पड़ता है. तो उसमें मैं ज्यादा से ज्यादा मैंने सुरेश दलाल जी और रमेश पारेख जी का कविताएं लिए हैं. रमेश पारेख जी का कविताएं में से ऐसे कोई गीत है जिसको मैंने अर्वाचीन गरबा में प्रस्तुत किया है. अच्छा. और लास्ट 10 to 15 years मेरे गरबा नंबर लेती है. क्या बात है. ऑल ओवर गुजरात. क्या बात है. ओके. अर्वाचीन गरबा जिसको बोलते हैं. क्या मैं वो सुन सकती हूँ, वो कौन सा वाला गरबा? जरूर. मेरे गरबा जो होती है कि कविताओं को अलग अलग रागों में मैंने डाला है. Okay. और अलग अलग ताल में डाला है. उसमें से एक मैं सुनाऊंगी रमेश परेख जी का ही रचना जी. तमिया तो वात कहूं श्याम,
તમે આવો તો વાત કહું શ્યામ, તમે આવો તો વાત કહું શ્યામ, તમે આવો તો વાત કહું શ્યામ. એ તો સભી કો સમજ મે આતા હે કે આપ આયે હૈ તો મે બોલું. ક્યા બાત હૈ. इस तरह की बहुत सारे रचनाएं हैं. फिर दूसरी एक मैंने किया था. आज माने मोर पीछना सुकना थया सखिया, आज माने. क्या बात है. अरे इसके साथ मेरा एक बहुत बढ़िया स्टोरी भी जुड़ी हुई है. जी प्लीज. जब भी मैं ये आज मने मोर पिंचनी सुकन थया सखी है मेरी फर्स्ट कॉम्पोजिशन इन गुजराती लैंग्वेज. तो जूनागढ़ में पुनीता चरी जी है, दत्तात्रेय भगवान की सेवक है. उनके यहाँ बहुत सारे आउट ऑफ इंडिया जो फॉरेनर डिसाइपल्स होते हैं. तो वो कुछ वर्कशॉप था उसके लिए इकट्ठे हुए थे. तो तब भी मुझे उन्होंने इन्वाइट किया था कि ओनली ओमकार करने के, अर्ली मॉर्निंग 4 बजे उठ के ओमकार करना है. और वो अलग अलग राग में, दैट मीन्स मॉर्निंग रैग्स. ओके. तो वो मैंने किया था. तो मतलब मुझे इतनी खबर नहीं थी. लेकिन अभी आप सोचिए कि सुर तो ऐसी वस्तु है कि आप सुर में अगर डूब गए तो फिर हमको इस पता नहीं चलता है कि वेयर वी आर. बराबर. तो ऐसे किया था. तो वो सभी लोग अपने सभी जो सेंस है वो सभी भूल गए थे. तो उसमें उन्होंने इतने खुश हो गए थे कि उनकी जो गले में स्पटिक था वो मुझे पहना दिया था. वो उनको पता ही नहीं कि स्पटिक मैंने किसको दे दिया. फिर बाद में जिस दिन कंक्लूजन सेरेमनी थी उसी दिन उनको जहाँ साक्षात्कार हुआ था जूनागढ़ में, वो उन्होंने मुझे वहां भेजा कि आप दर्शन करके आइए. तो मैं बोली ठीक है चलिए जाते हैं. तो दर्शन करने के लिए गए, मैं और मेरे हस्बैंड ही गए थे. रास्ते में मुझे बहुत सारे मोर पंख मिले. अच्छा. तो मोर पंख जब भी मिले तो मैं सभी चुनती गई लेने के लिए. तो मैं आने के बाद मुझे बापूजी पूछ रहे हैं बेटा ये कहाँ से लाए. मैं बोली तो मुझे रास्ते में मिला. तो बोले बहुत शुकन बोलते हैं ऐसे, मतलब अनायास अगर मोर पंख मिल जाती है. फिर मैं घर आई ऐसे में बोली चलो गुनगुनाए कुछ बनाते हैं. हाँ. घर में बैठ के तो यही मुझे मिली, आज मने मोर पिंचना सुकन थया सखी. और कम से कम 3 से 4 बार राज्य में फर्स्ट लिया है और बचिन गरबा. हाँ. उसमें मैंने बागेश्री और चंद्रकोंस राग रखा है. अच्छा. अच्छा. तो मैं आज गीत जलसो एप्लीकेशन में पण सांभळी शको छो. आशित भाई नू बहु सरस आ कम्पोजिशन छे. हेमाबेन नो अवाज एटले तो शू केवू. अने कदाच जो तमारा अवाज में पण मने ए सांभळवा मळे तो मने बहु आनंद थशे. અને આજે આપણે કેવા પ્રકારનું મ્યુઝિક સાંભળવાના છે? આજ મેં સેમી ક્લાસિકલ લુંગી. મેં મેરી કમ્પોઝિશન હી જ્યાદાતર લેને વાલી હું. હા. ઓર મેરી જો ફેવરિટ ગીત હૈ જબ ગુજરાત આને કે બાદ મુજે અભી જિનકી નામ લીએ જે મહાન સંગીતકાર આશિત દેસાઈ જી, હેમા દેસાઈ જી, એ દોનો કી મેં બહોત બડી ફેન હું. હમ ભી. હા. ઓર પર્ટિક્યુલર કમ્પોઝિશન કે હિસાબ સે બહોત સહી બાત. ઓર ગુજરાત મેં કોઈ અચ્છી ગાયિકા अगर है तो वो है हेमाबेन. बहुत सही. मुझे बहुत अच्छी लगते हैं, बहुत मीठा आवाज उनकी. उनकी भी मैं गीत चॉइस किया है, आशित भाई की ही एक गीत चॉइस किया गाने के लिए. हाँ. और सेमी क्लासिकल में है बहुत सारे, मतलब राधा कृष्ण के ऊपर है, रमेश भाई की ही रचनाएं हैं, सुरेश जी की ही रचनाएं हैं. ओके. एक्चुअली मैं जब भी पढ़ रही थी बॉम्बे में तभी सुरेश जी मेरी रजिस्ट्रार थे. अच्छा. यूनिवर्सिटी की. हाँ. अच्छा. हाँ. और सदनसीब ऐसा है कि मेरे बड़े भैया भाई साहब बॉम्बे में हैं. तो उनकी और सुरेश जी की दोस्ती बहुत बढ़िया थी. अच्छा. और सुरेश जी की जो गुजराती की अमुक अमुक जो बुक्स हैं, किताबें हैं, उसको इंग्लिश वर्सन मेरे भैया किए हैं. अच्छा. अच्छा. और इस सिलसिले में मैं जानती थी, पहले से जानती थी उनको. ओके. मैम आपकी कोई ऐसी मोमेंट है जो स्पेशली ये गुजराती म्यूजिक से ज्यादा दिल के करीब है या वो आपको यादगार रहेगी हमेशा, वो मुझे जाननी है. बहुत करीब एक बात बोलती हूँ आपको, मेरी जो याद है जी, रमेश पारेख जी का मैं बहुत बड़ी फैन हूँ क्योंकि उनकी रचनाएं मुझे बहुत अच्छा लगता है जी.
तो एक बार राजकोट में मेरी स्टेट लेवल की कंपटीशन थी, उस टाइम में उसमें पार्टिसिपेट करती थी और कम से कम 3 से 4 बार मैं स्टेट लेवल में फर्स्ट आई हूँ सुगम संगीत गुजराती गा के. तो उस टाइम में उन्हीं का ही गाना आज मैं गाऊंगी, वो जो मैं वो उस टाइम गाई थी आज भी वो ही गाऊंगी. तो उनको ढूंढ ढूंढ के मैं मिलने गई राजकोट में. तो राजकोट में मिलने गई तो बहुत ही सिंपल मैन है. तो बोले कि आप कंपोज करते हैं? मैं बोली हाँ, मैं वो गुस्ताखी किया है. तो बोले आप जरा गा के सुनाइए मुझे, कौन सी गाना लिया है अभी जो जस्ट मैंने गाया है कि तमे आओ तो बात कहूँ श्याम. मैं गाई तो रमेश भाई और उनकी वाइफ दोनों सुन रहे थे, इतनी ज्यादा इमोशनल हो गए. तो बोले कि आप कैसे कर लिया, कि आप तो मेरे साथ हिंदी में बात करते हैं, इंग्लिश में बात करते हैं, आप कैसे किया? मैं बोली कोई भी रचना जो भी शब्द होती है, शब्द का तो कोई ये रहता ही नहीं है जी. शब्द पसंद होना चाहिए जी. और आप लिखे हैं ऐसे, मैं खाली यही पूछती हूँ कि मैं न्याय दिया कि नहीं दिया. तो बोले कि आप नॉन गुजराती होके जितनी न्याय आप इसको दिया, और वो भी आप बोलते हैं अर्वाचीन गरबा में डाला है, तो इतनी न्याय तो मेरा, मुझे लगता है कि मेरे जिंदगी में कोई ने नहीं दिया. क्या बोली वो मेरे सबसे बड़ी गिफ्ट हो गई. क्या बात है, क्या सबसे बड़ा. कोई कवि अगर कोई कंपोजर को बोल रहा है कि ये मैं जितनी सोचा था, सोच के लिखा था, उससे कहीं ज्यादा है, तो बस वही सबसे बड़ी श्रेय, वही उससे बढ़कर और क्या मिल सकता है जिंदगी में जी. वो एक मेरा यादगार प्रसंग है. तो ये जो पूरी इंडस्ट्री है उसमें सबसे फेवरेट कंपोजर अगर कोई आपको बोले तो आप कौन, किसका नाम लेंगे? एक्चुअली इस आसिद भाई तो नो डाउट. हाँ, सेकंड नंबर मुझे जानी साहिब की अच्छा लगता है. अविनाश व्यास जी, आपको अविनाश व्यास जी मतलब द ग्रेट कंपोजर कम लिरिसिस्ट, उनके भी मैंने गरबा किए हैं. अविनाश व्यास जी का किया है और भगवती कुमार शर्मा उनकी जिंदगी में एक गरबा लिखे हैं, वो गरबा मैंने कंपोज किया है, आज मैं गाने वाली हूँ वो गरबा. वाह वाह. और म्यूजिक, खास करके क्लासिकल म्यूजिक के अलावा आपकी हॉबीज क्या क्या है? पढ़ना. अच्छा, पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है. कोई भी ऐसे समय पसार करना मुझे अच्छा नहीं लगता है, लेकिन पढ़ना बहुत, क्योंकि पढ़ना बहुत जरूरी है कि अगर संगीत में कोई कुछ कर सकते, हम कुछ भी कर क्रिएट करने के लिए जाते हैं तो पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि उसी की अर्थ अगर हम नहीं समझेंगे तो हम कंपोज कर ही नहीं सकते. सबसे बड़ी बात क्या है कि मतलब आई कैन अंडरस्टैंड गुजराती वेरी वेल, बट आई कैन नॉट डिफाइन इट. आप मुझे बोलेंगे कि आप ये समझाइए तो आई कैंट. मैं आपको समझा दूंगी कैसे, थ्रू हिंदी थ्रू इंग्लिश. ऐसे बात होती. और ओडिशा वो भी, उसका भी एक अलग म्यूजिक है, उसका एक अलग. ओडिशी डांस इट्सेल्फ इज अ क्लासिकल डांस. या तो वहां पे जब आप थी, वहां का कोई म्यूजिक में थी, वहां का कोई म्यूजिक आपको मतलब? एक्चुअली ओडिशा में ज्यादा से ज्यादा जगन्नाथ कल्चर को लोग मानते हैं जी जी, क्योंकि जगन्नाथ जी जो है वो 4 धाम में से एक धाम है. हाँ, और वहां का संस्कृति, जैसे हमारे गुजरात में गरबा की एक संस्कृति चलती है कि गरबा मतलब नवरात्र मतलब गरबा गुजरात गुजरात. हाँ. तो वैसे जगन्नाथ संस्कृति के ऊपर लोग ज्यादा से ज्यादा, हमारा जो संस्कृति है उड़ीसा की, जगन्नाथ जी को ही केंद्र में रख के किया जाता है. तो वहाँ संगीत जो है, मैं उड़ीसी गाती थी क्योंकि मुझे मेरी विरासत से संगीत मिली है. और ओडिसी गाती थी मतलब संयुक्ता पाणिग्राही के साथ भी मैं, मेरी वॉइस दिया है. और जो ज्यादा से ज्यादा डांसर्स होते हैं उनकी जब भी अभिनय होती है ओडिसी में, तभी बसंत आलाप होती है, वो सभी मैंने गाया हुआ है. तो उसमें से मैं आपको एक सुनाऊंगी, बसंत आलाप तो नहीं लेकिन अभी मैं आपको बोलूं, कम से कम 30 ईयर्स है मैं ओडिशा छोड़ के. 30 ईयर्स. अच्छा, इसलिए जो जितनी याद आती है मैं गाऊं जी. जगन्नाथ हो किछि मागु नाही तोति, धन मागु नाही जन मागु नाही
जगन्नाथ। शारदा बाली जो है पूरी श्री क्षेत्र बोला जाता है। ओके ले कभी बोलते हैं कि भगवान मैं कुछ भी नहीं मांग रहा हूँ आपसे, मुझे बस आप ही की जो धाम है उसमें से थोड़ा सा जमीन चाहिए। उसका मतलब ये होती है। गूज़बम्स मने तो आवी गया। એટલે લિટરલી એવું કહેવાય ને કે ખરેખર મ્યુઝિકની કોઈ ભાષા નથી હોતી, અને એને તમે જેટલું ફીલ કરીને ગાઓ એટલું તમને સામેવાળાને પણ એટલું જ વધારે ફીલ થાય, અને આજે આપણે એ જ કરવાના છીએ. એક નોન ગુજરાતી થઈને ગુજરાતી આટલું સરસ રીતે પીરસે છે, એની મજા જ કંઈક અલગ જવાની છે. તમે બારડોલીમાં રહો છો રાઈટ અત્યારે? મારા હોમટાઉનથી બહુ જ નજીક છે બારડોલી. અને બારડોલી મતલબ આપકી શાદી લવ મેરેજ અરેન્જ મેરેજ? નહીં નહીં, બારડોલી મેં મેરી શાદી હુઈ ઓર મેં અસ્તન કન્યા વિદ્યાલય મેં ટીચિંગ દેતી હું. અચ્છા, અસ્તન કન્યા વિદ્યાલય. ઓર આજ સૌભાગ્ય એસા હે કે મેરી સ્કૂલ આજ ઓલ ઓવર ગુજરાત મેં ફર્સ્ટ રેન્ક મેં આઈ હે. આજ મુજે ખબર. ક્યા બાત હે, કોંગ્રેચ્યુલેશન્સ. થેન્ક યુ. વાહ. ઓર મેરી હી એક સ્ટુડન્ટ અભી દિલ્હી મેં જો પેટ્રોલિયમ કે ઉપર એક એસે કોમ્પિટિશન થી જી પેટ્રોલ કે ઉપર જી, તો ઉસમેં ઓલ ઓવર ઇન્ડિયા મેં ફર્સ્ટ આઈ. વો કલ હી દિલ્હી સે વાપસ આઈ હે. અચ્છા. એટલે મેરી સ્કૂલ એક રેપ્યુટેડ સ્કૂલ હે, અને રેસિડેન્શિયલ સ્કૂલ ઓનલી ફોર ગર્લ્સ ચાઇલ્ડ. અચ્છા, ઓકે. તો મતલબ બારડોલી મેં આપકી શાદી હુઈ, ઘર મેં ઓર કોન કોન હે? બસ મેં ઓર મેરા લડકા હે ઓર મેરી સાસુ હે. વાહ વાહ. સો આજના માટે ઓલ ધ વેરી બેસ્ટ, અને અમને બહુ જ ગમ્યું તમે અમારી સાથે. થેન્ક યુ, થેન્ક યુ. આજનું લાઈવ જેમિંગ જોવાનું જરાય ના ભૂલાય. આજે એક એવા સંગીત સાથે આપણો ભેટો થશે કે જે આમ બોલચાલની ભાષામાં કદાચ હિન્દી કે તો ઇંગ્લિશમાં વધારે પ્રભુત્વ મેળવે છે, પણ આપણી સાથે ગુજરાતી ભાષામાં પણ ગોળ પેલો ભળે ને, શાકર ભળે ને, એ રીતે ભળી જશે. સો ચોક્કસથી આવવાનું ભૂલાય નહીં. આજે રાત્રે 8 વાગે લાઈવ જેમિંગ છે, અને જો કદાચ આ લાઈવ જેમિંગ તમે ચૂકી જાઓ તો એનો ફૂલ ટ્રેક તમને જલસો એપ્લિકેશનમાં જોવા મળશે, અને તમે આરામથી એ ગીતો શાંતિથી સાંભળી શકો છો. થેન્ક યુ વેરી મચ મેમ. થેન્ક યુ. સો બાય.